200 जोड़ों के दर्द ने अब उम्र की सारी बंदिशें तोड़ दी हैं। आज के हालात में अगर इसको महामारी का नाम भी दे दिया जाए ना तो ये गलत नहीं होगा। देखिए, जोड़ों के दर्द की कई सारी वजहें हो सकती हैं, जिनमें अधिक मेहनत की वजह से पैदा हुआ खिंचाव, एक जगह बैठे बैठे काम करना, मोच और चोट लगना है। कंधे, कूल्हे, कोहनी और गर्दन में दर्द से जुड़े मामले सामने आते रहते हैं, जिनमें घुटनों का दर्द सबसे आम है। एक रिपोर्ट की माने तो शहरों में रहने वाले 80% भारतीयों में विटामिन डी की कमी पाई गई है, जो हड्डियों की कई समस्याओं और जोड़ों के दर्द का एक बड़ा कारण है। देखिए, आजकल ये प्रॉब्लम युवाओं में भी देखने को मिल रही है, जिसका सबसे बड़ा कारण है हमारी खराब लाइफस्टाइल। दोस्तों, जो लोग गलत तरीके से बैठकर देर तक काम करते हैं, उन लोगों के कंधे और गर्दन के जोड़ों में दर्द यानी कि सर्वाइकल जैसी प्रॉब्लम पैदा हो सकती है। दोस्तों, आप सभी ने जोड़ों के दर्द यानी जॉइंट पेन को दूर करने के लिए बहुत सारे नुस्खे अपनाए होंगे, बहुत सी दवाइयाँ खाई होंगी और बहुत से ट्रीटमेंट करवाकर पैसे बर्बाद किए होंगे। अगर इतना कुछ करने के बाद भी जोड़ों के दर्द में कोई राहत नहीं मिली, तो दोस्तों आज की वीडियो में हम एक ऐसा ऑयल लेकर आए हैं आपके लिए, जो आपके जोड़ों के दर्द को चुटकियों में ठीक करने में आराम दिलवाएगा। इस ऑयल का नाम है सनोवा जॉइंट केयर, जिसे आप ऑफलाइन और ऑनलाइन आसानी से खरीद सकते हैं। अगर आप सनोवा जॉइंट केयर को अमेज़न और फ्लिपकार्ट जैसी वेबसाइट से खरीदना चाहते हैं, तो इसका लिंक ना आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों, अब जान लेते हैं सनोवा जॉइंट केयर के बारे में। ये ऑयल कैसे काम करता है, ये किन किन चीजों को मिलाकर बनाया गया है, इसका एमआरपी कितना है। दोस्तों, सनोवा जॉइंट केयर पूरी तरह से आयुर्वेदिक है। इसके अंदर हाई क्वालिटी के इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल किए गए हैं, जो जोड़ों के दर्द में तेजी से आराम दिलाएंगे। दोस्तों, ये तेल पूरी तरह से सेफ और इफेक्टिव है। जब आप इसको अपने जॉइंट पेन पर लगाएंगे ना, तो तेल का इफेक्टिव फॉर्मूला आपके जॉइंट के ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ा देगा, जिससे आपको दर्द में तुरंत राहत मिलेगी। दोस्तों, इसके अंदर गंधपुरा ऑयल, सलाई गुग्गू ऑयल, हरिद्रा ऑयल, मेंथोल ऑयल, तेल ऑयल, कैप्साइन ऑयल, क्लोव ऑयल मिलाए गए हैं। ये सभी आयुर्वेदिक ऑयल हैं। इन सभी ऑयल्स को आयुर्वेद में जोड़ों के दर्द के लिए सबसे अच्छी जड़ी बूटी माना गया है। 200 सनोवा जॉइंट केयर की बोतल में आपको 120 ml ऑयल मिलेगा और साथ ही 10 कैप्सूल्स का पैक भी आपको फ्री मिलेगा। देखिए, इस पर एमआरपी है 120 रुपए की। दोस्तों, अगर आपको जॉइंट पेन बहुत ज्यादा है, आपका दर्द सहन नहीं होता आपसे, तो आप इस ऑयल के साथ इन कैप्सूल्स का भी सेवन करें। अगर आप अलग से कैप्सूल खरीदना चाहते हैं, तो आपको 60 कैप्सूल्स की पैकिंग मिल जाएगी। फ्रेंड्स, ये कैप्सूल पूरी तरह से सेफ है। इनमें हरजोड़ एक्सट्रैक्ट, स्लाई गुग्गुल एक्सट्रैक्ट मिलाए गए हैं, जो प्योर आयुर्वेदिक है। दोस्तों, दोनों चीजें, ऑयल और कैप्सूल पूरी तरह से सेफ और इफेक्टिव है। ये दोनों चीजें आपको ऑफलाइन और ऑनलाइन आसानी से मिल जाएगी। अगर आप इसको ऑनलाइन खरीदना चाहते हैं ना, तो इसका बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप जल्दी से जोड़ों के दर्द से निजात पाना चाहते हैं, तो देरी किस बात की, आप इस ऑयल का इस्तेमाल जरूर कीजिए। इससे आपको तुरंत फायदा मिलेगा। दोस्तों, आपके फैमिली मेंबर्स, फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ये वीडियो आप जरूर शेयर कीजिए, ताकि सभी जॉइंट पेन से छुटकारा पाकर हैप्पी लाइफ जी सके। उम्मीद करता हूं आपको सनोवा जॉइंट केयर के बारे में जानकारी पसंद आई होगी। तो चलिए, मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में कुछ और नई जानकारियों के साथ। ठीक है, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज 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 हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपनी फैमिली मेंबर्स के संग, अपने दोस्तों के संग, ताकि उनको भी कुछ फायदा पहुंच सके। और ऐसी और वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, ताकि आप तक मेरी सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस पहुंचते रहें। चलिए, मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। टिल देन, बाय बाय, टेक केयर। आपका दिन शुभ हो।